welcome to a new vlog and a new beginning. तो आपने देखा यहाँ पर it's started raining कल रात से एक्चुअली बारिश पड़ रही है and now also अभी भी drizzle हो रहा है and मौसम बहुत ही अच्छा हो गया है. Much needed rain was required और अभी पड़ रहा है तो it is actually really good. बारिश होना बहुत ज़रूरी था क्योंकि temperatures were really high और sultry भी बहुत हो गया था climate. So I think this will bring a lot of relief. Get the milk and come back. तब तक आप बाहर देखिए क्या नज़ारा है. बारिश पड़ रही है, थोड़ी थोड़ी सी drizzle हो रही है. सो गाइस, मैंने जो बाहर इसका होल्डर लगाया है, जस्ट पुट इट एट राइट टाइम. आप देख सकते हैं पेपर कहीं पर भी गीला हुआ नहीं है. इट वाज सेफ. तो दैट इज़ द मेन रीज़न फॉर मी टू पुट दैट होल्डर. ऐसे ही मैगज़ीन और मेल्स भी उसमें भीजेंगे नहीं. सारा देखिए यहाँ पर बारिश ड्रिजल शुरू है एंड इफ यू सी द वेदर पूरा काला हुआ है. Actually these are all cyclone effects and we have got यहाँ पर heavy rains का forecast है. तो रात से बारिश शुरू है जैसे आपको मैंने पहले भी कहा एंड अच्छी खासी बारिश पड़ी है. दिस इज़ अवर यूजुअल वी सी कितना पानी यहाँ पर भरा है एंड वी अंदाज़ लगा लेते हैं कि बारिश अच्छी पड़ी है कि कुछ भी नहीं है. इतना बारिश तो काफ़ी ठीक बारिश पड़ी है रात पर. ये जो हमारा तरीका है टू फाइंड आउट हाउ गुड इट हैज़ रेन्ड. भाई पेपर पढ़ना सब हो गया. जस्ट आया हूँ बाहर. गाड़ी है पूरी गंदी हो गई है. नीड द वॉश. लेकिन अभी वॉश कराना वेस्ट है क्योंकि बारिश का मौसम है एंड बारिश मस्त पड़ रही है. देख सकते फुल डर्टी हो. और वो अभी जा कर के ही बाहर दूध लेने गया था तो दिस इज़ ऑल्सो बिकम डर्टी. अभी मुझे निकलना है मम्मी को लेकर के. आई हैव टू टेक हर टू द हॉस्पिटल. हाथ की ड्रेसिंग कराना है तो अभी वहाँ जाएंगे, ड्रेसिंग कराएंगे एंड रिटर्न आएंगे. सो गाइस, आई हैव जस्ट कम टू द हॉस्पिटल. आई एम सिटिंग इन द पार्किंग लॉट क्योंकि अंदर में ओनली पेशेंट्स आर अलाउड एंड दैट्स अ गुड थिंग. अनवांटेड सब जन को अंदर जाना भी नहीं चाहिए हॉस्पिटल के अंदर में. तो शी इज़ जस्ट गॉन इनसाइड. वेट करते हैं. हॉस्पिटल में ही हूँ. इट इज़ गोइंग टू टेक अ लिटिल बिट ऑफ टाइम एंड इट इज़ रेनिंग. आपको दिखाता हूँ नज़ारा. आपको एक और चीज़ बताना था. फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स इन द सिटी दे आर बिकमिंग वेरी स्ट्रिक्ट. तो आज से जो ग्रोसरी स्टोर्स हैं एंड यू नो वेजिटेबल्स एंड ऑल दोज मार्केट्स विल बी ओनली ओपन फ्रॉम 6 AM to 10 AM. बाकी ऑल रोड साइड वेंडर्स जो पेडलर्स हैं दे आर नॉट अलाउड to sell their goods on the road. Only standalone grocery stores are only allowed. या vegetables market है वो and tea shops and all जो अभी तक खुले रहते थे you can buy, those are also now not allowed to be opened. ये आज से अपडेट हुआ है and
they are going to be strict with this, and on Sundays it's going to be a total lockdown. Nobody is allowed on the road. And as because Hamara city yesterday was the highest, I think 3,196 cases were there yesterday, so it's better they become a little stricter. And टाइम ऑलरेडी 10 बज गया. अनदर आई थिंक फ्यू मिनट्स जो भी गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा घूम रहे हैं, दे विल ऑल बी नॉट अलाउड. एंड इफ़ यू कम आउट आफ्टर दैट, यू नीड टू हैव गुड रीजंस व्हाई यू गोइंग आउट. अगर आप मेडिकल रीज़न से आप बाहर निकले हो या यू नो सम कॉन्क्रीट रीज़न हो, देन ओनली यू वुड नॉट बी फाइंड. अदरवाइज आपको फ़ाइन डेफिनेटली लगने वाला है. एंड येस, मेडिकल स्टोर्स वुड बी अलाउड टू बी ओपन एज यूजुअल. फुल डे दे विल बी अलाउड. एंड अगेन वो जो सर्विसेज देते हैं जैसे बिग बास्केट है, अमेज़ॉन है, जो ओनली एसेंशियल आइटम्स दे सकते हैं, सो दैट वुड बी अलाउड ओनली फ्रॉम 2 PM to 6 PM. जैसे नहीं तो फुल डे अलाउड था, दैट्स ऑल्सो नॉट अलाउड एनी मोर. केसेस जो बढ़ रहे हैं, दिस इज़ हमारे सिटी के लिए तो इट्स ऑल टाइम हाई. एंड आई थिंक पीपल शुड रियली स्टार्ट टेकिंग दिस सीरियसली, बिकॉज इतने जन हो रहे, हॉस्पिटल्स में जगह नहीं है. अब यहाँ पर पहले दिल्ली और वहाँ पर सुनते थे, बट नाउ आई एम सीइंग इन माय ओन सिटी देयर इज़ नो प्लेस इन द हॉस्पिटल्स. एंड येस, आई वुड सजेस्ट यू, अगर आपने वैक्सीन नहीं लिया तो ज़रूर से ले लीजिए, बिकॉज मैंने तो वैक्सीन ले लिया. एंड एक्चुअली इन माई हाउस एवरीबडी एक्सेप्ट फॉर माई सन, ऑल ऑफ अस हैव टेकन both the doses of the vaccine. So if you guys have not taken, please go and register yourself and take the vaccines. हाँ, अभी वैक्सीन्स का थोड़ा शॉर्ट सप्लाई है, बट प्लीज़ डू रजिस्टर. जस्ट फिनिश्ड द वर्क एट द हॉस्पिटल, नाउ गेटिंग बैक होम. और बारिश, ऊपर बारिश हो रही है. हॉस्पिटल जाकर के आ गए. उनका जो ड्रेसिंग होना था वो भी हो गया परफेक्टली. ऑल शी इज़ परफेक्टली ऑल राइट नाउ. और बारिश अच्छी हो रही है, गुड रेन, एंड मौसम बहुत ही बढ़िया हो गया अभी. चलिए पहले जा कर के लेट्स हैव बाथ, गेट रिफ्रेश्ड एंड देन गेट ऑन टू वर्क. हो गया है शाम के 7:30 और दोपहर को मैंने कुछ शूट नहीं किया. टाइम हो गया खाने का. वॉकिंग एंड ऑल कंप्लीटेड. 5 किलोमीटर जो वॉक करना था आज कंप्लीट कर लिया. तो अब खाते हैं खाना. कुछ रहा शूट करने के लिए तो शूट करेंगे, नहीं तो वी विल एंड द व्लॉग. तो आज का डिनर है वड़ा, मेंदू वड़ा, चटनी एंड सांबार. तो दैट्स द डिनर मेनू फॉर द डे. ये देखिए वड़ा उतारा है मेरी वाइफ ने. अभी आपका भाई दिखाएगा कैसे वड़ा उतारा जाता है. तो देखिए आपका भाई बनाने जाने वाला है वड़ा. वड़ा विद होल वड़ा. इज्जत की सवाल है, इज्जत की सवाल है. ये देखिए वड़ा बन रहा है. भाई ने उतारना शुरू कर दिया. दिखाता हूँ आपको कैसा वड़ा होता है. और निकल रहे देखिए एकदम आवाज़ जोर जोर से आने लगा. सीखे ना अपने भाई से कैसे बनाना वड़ा नेक्स्ट टाइम. फर्स्ट क्लास वड़े उतारे हैं. वड़ा विदाउट अ होल. एक वड़ा बना था बट वो क्या हुआ, आधा ही बना है. can't help it. तो दिखाते हैं अपने वाइफ को खिला कर भी कैसा बना है, उसे बताते हैं.